अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू ABD's गैलरी। आजकल सर्दियों का मौसम है, दिसंबर चल रहा है और सर्दियां बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं, तो इसीलिए आज हम लोगों ने ये सोचा कि हम आज बॉन फायर करते हैं थोड़ी सी घर के बाहर ही। ये शानी है और ये हमें हमारी हेल्प कर रहा है आग जलाने में। ये हमने लगाई हुई है और यहाँ पे वो उधर भी किसी ने जला के कोई बैठा हुआ है। ये साथ हमने आग जलाई हुई है और साथ ये मामा वगैरह गांव गए थे तो वहाँ से गन्ने लेके आए थे, वो रखे हैं और साथ में अभी हम इनको भूनेंगे अभी इसे भी हम। और ये ईंटें लेकर आ रहे हैं ताकि हम थोड़ी सी ईंटों के आगे रख के ना आग लगाकर फिर उसमें इसको करेंगे। ये चूल्हा भी है लेकिन ये इलेक्ट्रिसिटी से चलता है और बाहर कोई स्विच नहीं है, तो इसलिए हम लोग खुद ही करेंगे। अब ये खाला ले आए हैं हम लोग खाला आई नहीं वो अपनी पैकिंग ले रहा है बाहरों भी तो पानी भर देने ते घर दे जी साडे पानी भर लेंगे बड़ी नहीं और लाओ है ना नहीं चली इसमें नहीं चल नहीं अब इसमें जलानी नहीं आ रही तो इतना ज्यादा फिल नहीं करना, साथ साथ बाद में डालते जाना। वो फ्रीज में तो आने में अगर मिल जाए तो। अब क्या एक्सटेंशन बॉक्स मंगवाया आप लोगों ने? इसको वो बिजली के साथ चार्ज होना है, पता नहीं क्या होना है इसमें। ये फैन है ना, ये फैन के साथ चलता है। ये फैन है तो इसको चार्जर लगाएंगे तो ये इसका मतलब ना ये आंखों में धुआं नहीं जाएगा। जिस तरह ये हमने लगाई थी तो हमारे जा रहा था, ये तो अब बुझ भी गई है ना, तो इसमें होगा कि ऊपर जाएगा हमारे आंखों में नहीं जाएगा। हाँ जी। अब यहाँ पे सारे गन्ने खाने लगे हैं। वो लेके आ गई पापा जी कैसे खाते हैं समझ नहीं आ रही, पकड़े हुए हैं लॉलीपॉप की तरह चूस लेते हैं। कैसे खाते हैं? ऐसे टूट जाता है आपका? हाँ, तो ऐसे करके दांतों के साथ तोड़ो ना, ऐसे करके ऐसे करके। ये देखो दांत से तोड़ो, दांत से तोड़। ये देखो पीस हो ही गया। मुबारक इसे तो खा ही नहीं चाह रहे, इससे बेहतर तो शान को बुला लो, वो भी बड़े गन्ने खाता रहता है दांतों के बगैर ही। मेरा दूसरा पीस है, ये ग्लव्स मम्मा ने बनाए हैं। ये मेरे हैं, मेरी बहन ने पहने हुए हैं। दोबारा लगाई है, अब ज्यादा अच्छी लगी है, ज्यादा इसमें थोड़ी थोड़ी आग जलना शुरू हो गई है। चूल्हे में भी आग चल गई है, यहाँ से फैन है और यहाँ पर आग। अभी हम लोग मकई बनाने लगे हैं। हम कामयाब हो गए हैं फिर। हकीकत नमक डाल आग भी हम बंद नहीं होने देनी, फिर आग जल्दी रहेगी ना तो फिर ही है। अब मैं कल करा था फिर नहीं वाला जल्दी नमक में करते हैं मम्मा, वो लोग तो रेत में नहीं करते। नहीं नमक में न, वो जो बाजार रेत से वाले लाते तो हैं वो तो फिर वो भट्टियों पे होते हैं। हमें तो ये तजर्बा ही करना है, देखो कामयाब होते हैं कि नहीं। लकड़ियों का इंतजाम रखो, ये ना हो कि ये अब नहीं होना कुछ, हो जाएगा बस। मेरी बात सुनो, लकड़ियाँ थोड़ी हैं। ये लकड़ियाँ रखी। हाँ जी, ये कल बनेगी। आप लोगों ने कल भी बनाई थी? हाँ, कल हमने अंदर बनाई थी। अब सारे खुश हो गए कि आप
सही बन जाए। निकालो बिल्कुल। चेक करो। मेरा ख्याल अगली दफा ना थोड़ी डाल से ही पकड़ो, गिनना दाल ज्यादा रही है। नरम है वो ठंडी होकर जरा होगी ना क्रिस्पी। निकल गई। ये मैंने साफ किए थे। साथ साथ खाते जा रहे हैं, कोई बच ही नहीं रही है इकट्ठे रहने के। अभी साथ मम्मा बना भी रही हैं और सारे साथ साथ खाते जा रहे हैं। साथ हमने वीडियो कॉल की हुई है आप ही को, हम सारे मिलकर एंजॉय कर रहे हैं। और अब अंधेरा भी काफ़ी हो चुका है। तो मिलेंगे फिर नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए आप लोग ख्याल रखें, खुश रहें, अल्लाह हाफिज़।